साइड में नहीं है। हाँ बॉल नहीं है। अभी एक मिनट ये देखो कितना पूरा बड़ा, side अभी में एक पूरे मिनट नहीं। देखो मिस्टेक देखो, ये टच होगा इधर ओके तो मोड़ेगा। नहीं हो। हाँ तो उसको बॉल लेना है, बॉल ऐसे नहीं आना है। तो ये दूर खटो ना आप ऐसे, ये पकड़ के, नहीं तो इधर से और भी बॉल लेना है। ठीक है चलो सीधे हो जाओ, अभी एक साइड पे से हो जाओ, मैं बताता हूँ। आ गए बॉल, अभी पैर खींचना सीधा करो, बस ये सीधा कर, अभी पोजीशन आ गई। अभी पैर कहाँ जाएगा, बाहर नीचे जाएगा। हाँ तो मुड़ेगा। यहाँ पे सिर्फ नाम के लिए मतलब नाम का जैसे ही पैर पेशेंट सीधा नहीं होना चाहिए, सीधा नहीं, सिर्फ नाम के ये नहीं जाना चाहिए। ओके फिर ये जो है उससे प्रेस करना है, उसी से प्रेस करना है। ऐसे रखो। इसमें ये भी चेक कर लेने का सर कुछ क्रॉस नहीं बस क्रॉस हो ही गया, अभी परफेक्ट है और पोजीशन। और नीचे जाओ, आप झुको, आप झुको, एक मिनट में बता। हाँ ये पोजीशन। ये तो सर फिर प्रेशर कैसे दूंगा? हाँ दोनों ऐसे शोल्डर हाथ से पॉइंट मार रहे हैं। पॉइंट क्यों मार रहे हैं? एक मिनट छोड़ो। आप यूं क्यों कर रहे हैं, यूं क्यों नहीं कर सकते, ये पैसा नहीं होता है आपसे। इधर लेने का। हाँ वही लेना है ना। रखो इधर ऐसे, रखो नीचे, छोड़ो हाथ टाइट क्यों रखते हैं, छोड़ो एकदम लूज। हाँ बस ये बोलिए, बस बराबर परफेक्ट। लूज छोड़ो, बॉडी लूज करो। फूक मारने को बोलो पेशेंट को। फूक मारा, फूक मारो अभी, करो एक ही झटके में। पूर्ण फूक पाए। यस सुपर। पेशेंट हो, आपको बोला एक साइड पे सो, पहले हाथ का बोला पहले है, हाथ। पेशेंट गिर जाएगा पैर का किया। ओके पहले हाथ का, पहले ये हाथ का, फिर से करो। अभी ये देखो कितना पीछे गया, इसको पहले आगे लेना बोलो। कमरा की पूरी बस अभी पहले ये हाथ, तो यही हाथ लेना है। आप क्यों झुक जाते हो, आप सो जाओ ना एक साइड पे, पूरा एक साइड पे सो जाओ, एक साइड पे ऐसे सोते हो। हाँ। ये इधर लिया, वो दूसरा अच्छा दूसरा हाथ अभी दूसरा लेके उसको स्लाइड खींचना है, बस इतना ही। यहाँ रखो, अभी गर्दन घुमाओ दोनों हाथ से, छोड़ दो इसको। यस परफेक्ट। अभी पैर का लेना है। अभी पहले पैर का लिया तो क्या होगा, गिर जाए। हाँ अभी खींचो जोर से। हाँ तो बॉडी रिलैक्स हो जाता है, बॉडी पूरा खींच लेना है एकदम। यस इधर लॉक कर देंगे। बस हो गया लॉक ही हो गया। बेस्ट, एकदम बेस्ट पोजीशन है। अभी इधर समझो कि पेशेंट हाइट कम है तो इधर भी हाथ रख सकते हो। और फिर मारो, फूक मारो, मारो जोर से। फूक मारो भाई। यस तो भी वो फूक मारो, मुंह से फूक मारो, मुंह से। जोरत फूक। वो साइड देखो, ओनन गर्दन हिलाते हो। बॉडी टाइट रख रही है। यस आया, अलग चलो करने चलो। पहले हाथ, पहले पहले वो हाथ। सब हो जाएगी। अभी ये देखो बॉडी देखो, उनका बॉडी देखो कैसे जा रहा है, इधर से अंदर बाहर। बस हो गया। अभी हाथ इधर, दूसरा हाथ उठाओ, इसको खींचो पहले, इधर बाहर बस इतना। अभी इधर रख दो, अभी गर्दन को रखो, छोड़ दो, वो हो गया। उठाओ, अपनी साइड खींचना है इसको ऐसे, मुड़ गया। फर्स्ट क्लास मुड़ जाता है, ये भी मुड़ जाता है। अब इसको इधर छोड़ देना है, फिर खींचो, जोर से एक बार खींच लो, बस ठीक है। अभी ये लॉक हो गया, चलो परफेक्ट पोजीशन है। अभी अपना नहीं इधर रखना है, पहले ये पकड़ो इसको, नहीं तो गिर जाएगा। सपोर्ट के मारा। हाँ। अभी पैर उठाओ, रखो। यस मारो। तुला काय बघणार किस पेशेंट बताता है। अभी नेक, गर्दन वो पेशेंट इतने ये नहीं बस। इसलिए बता रहे, नहीं तो बेचारे आओ करेंगे। पैर खींचो, पहले खींचो। हाँ पैकेज। बस देखो बॉडी एकदम रिलैक्स हो गया खींचने से। यस देखो अभी ये पैर का रखा यहाँ। हाँ अभी आँख खुली रखो आप।
पेशेंट को बोलो आँख खोली रखो, फूंक मारो, इधर देखो, ये देखो नस दिख रही है आपकी? हाँ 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 जाओ